तो हेलो दोस्तों, अगर ये बोना नहीं पूरी तरह से डंबल को उठाने की कोशिश करता है। लास्ट में पूरी तरह से डंबल को उठा देता है। फिर इस पतलू की बारी आ जाती है। आगे आता है, इस डंबल को उठाने की कोशिश करता है। पूरी तरह लगाने के बाद इस डंबल को आखिर में उठा देता है। फिर खुशी से अपनी वाइफ के गले में लगता है। गले मिलने के बाद ऊपर ही खड़े एक बंदे को यार चैलेंज देने लगता है। यह बंदा चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है और नीचे आने लगता है। तभी ये दोनों खुरपति आइडिया और साइड में पड़े फेविक्विक को उठाकर इस डंबल के ऊपर लगा लेते हैं। फेविक्विक लगाने के बाद कुछ ऐसा हो जिस तरह आप बहुत चाहूँगा चाहोगे। उससे पहले अगर आप अपने फोन से अपने पापा से प्यार करते तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। फिर ये फेविक्विक खाकर मंडे को डंबल उठा देते हैं और इस दोनों आतिश के चिपक जाते हैं। ये बंदे दोनों पाइप लेकर के अच्छी तरह से धुलाई कर देते हैं।